डियर <दिवलीवियर> व्यूअर्स वेलकम बैक टू तो माई चैनल अभी हम आज जो कि के वोकेबलरी के रिपीटिंग वर्ड्स जो कि एफ पी एस सी पी ए पी पी एस सी एम पी एम एस और सी एस एस में मोस्टली रिपीट हो रहे हैं तो उनको हम लोग सॉल्व कर रहे हैं उसी सीरीज़ की ये वीडियो भी है तो इसमें भी वो वर्ड्स मैंने आप लोगों के लिए सेलेक्ट किए हैं इनके सिनोनिम भी साथ लिखे हुए हैं ताकि आपको जब अगर पेपर में आ जाए तो आपको इनके मीनिंग आते हों और आप इनको आसानी से वहाँ पे ऑब्जर्व करके इनका आंसर कर सकते हैं तो जब नया वर्ड्स आप देखें तो उसको थोड़ा सा अपने माइंड में रिकॉल करें तो जैसे अगर आपकी उसकी ट्रांसलेशन उसके मीनिंग आपके माइंड में रिकॉल आ जाते हैं तो इन आई होप कि आप लोग आसानी से मल्टीपल चॉइस में उसका आंसर फाइंड कर लेंगे तो चलें स्टार्ट करते हैं बस आप कोशिश कीजिए को कि जो वकीबलरी वर्ड्स होते हैं इनको याद करने का रिमेंबर रखने का सबसे जो बेहतरीन तरीका ये होता है कि वर्ड्स का मीनिंग ढूंढें मीनिंग के बाद अगर आप उसका सेंटेंस बनाएं तो जब आप उसको सेंटेंस में भी यूज़ कर लेते हैं तो वो आपके माइंड में काफ़ी देर तक वो लॉन्ग मेमोरी में चले जाता है तो फिर आप जब रिकॉल करेंगे तो आपको आसानी से वो याद आ जाएगा तो चलिए स्टार्ट करते हैं सबसे पहला वर्ड है इंस्टिगेट इंस्टिगेट का मतलब होता है असल में उकसाना किसी को भड़काना तो उसके लिए इनिशिएट का वर्ड भी इंग्लिश में यूज़ किया जाता है तो जो वर्ड है इनिशिएट असल में बेसिकली ये इंस्टीगेट का सिनोनिम है आगे वर्ड है मिस क्री एन मिस असल में बेसिकली कहते हैं शर्पसंद को अयाश को जो कि बिहेव बैडली करे तो उसके लिए मिस का वर्ड यूज किया जाता है तो बहुत इंपॉर्टेंट है इंस्टिगेट मिस आगे वर्ड जो है ये तो अभी रिसेंटली असिस्टेंट डायरेक्टर एफ पी आर सी में आया हुआ था तो कंप्लेसेंट असल में बेसिकली कहते हैं ग्लैड को हैप्पी को मुतमिन को तो जो फोर्थ में है वो है टॉरेट टॉरेट कहते हैं जज्बाती को वेरी हॉट तो उसके लिए टॉरेट का वर्ड यूज़ किया जाता है यानी जिसका टेम्परामेंट हमेशा हाई होता है तो उसके लिए हम कहते हैं कि ये शख्स मतलब वेरी टॉरेट है तो हिनस असल में यह हन जो वर्ड है ये हिनस जो होता है इसका मीनिंग होता है सफा वैशियाना तो रॉन्गफुल एक्ट के लिए ये वर्ड हिनस यूज़ किया जाता है डिप्लीट तो आपने आमतौर तौर पर सुना होगा डिप्लीट का माना होता है इस्तेमाल करना किसी चीज़ का खर्च होना किसी चीज़ का जैसे कि बर्फ़ है पिघलना तो उसके लिए यूज़ अप का वर्ड यूज़ किया जाता है कि या इसी तरह मोस्टली ये वर्ड्स यूज़ किया जाता है कि तो पाकिस्तान के जो ए, वो एसेट्स हैं वो डिप्लीट हो रहे हैं तो उसका मतलब होता है खर्च होना इस्तेमाल होना यूज़ अप के लिए तो ये वर्ड्स आपने अगर न्यूज़ चैनल को सुनते हैं तो अगर पाकिस्तानी इकोनॉमी पे मतलब वो बात कर रहे हो तो डिप्लीशन ऑफ पाकिस्तान एसेट्स का वर्ड यूज करते हैं आगे वर्ड है सेंटीमेंट सेंटीमेंट असल में साथ साथ जज्बात को सेंस को व्यू एटीट्यूड को कहते हैं तो इन ये होप के मीनिंग से और जिनके सिनोनिम से आपको ये मेमरी में, में रिकॉल काफ़ी अच्छी तरह रहेंगे ओवर जो वर्ड है ओवर इसका मतलब होता है निगरानी करना रहनमाई करना तो सुपरवाइज का वर्ड इसका सिनोनिम है विशेस असल में बेसिकली कहते हैं वहतनाकमाना वे, को तो वायलेंट भी इसका सीनानम है और क्रूअल भी इसका है आगे वर्ड है सेल्डम सेल्डम आपको पता है ये तो वर्ड आपने सुना होगा ऑफन के लिए यूज करते हैं कभी कभी के लिए बहुत आसान है एडमिन के आगे है जी वर्ड फ्रूशन फ्रूशन का, मतलब का मतलब होता है सूदमंद एक्शन आगे वर्ड है इप का मतलब होता है वॉलैनो का वर्ड जो आपने यूज सुना होगा तो आतिश आतशा के पढ़ने को इरप्ट भी कहते हैं वोल्केनो भी कहते हैं सस्पेक्ट आपको पता है ये वर्ड यूज़ किया जाता है कि शुभा करना मुश्कूक मुशतबा तो एक्यूज एक नम है असेंशन होता है वर्ड मिराज तलू चढ़ाओ द एक्ट ऑफ राइजिंग तो उसके लिए असेंशन बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड है इसको याद कर लीजिएगा क्योंकि आपने बहुत कम सुना होगा असेंशन आगे है मास्क कॉट मास्कॉट कॉट असल में बेसिकली कहते हैं तावीज़ को बरकत वाली चीज़ को बाहर से बरकत को तो गुड लक के लिए कॉट का वर्ड यूज़ किया जाता है क्रूशल क्रूशल आपने बहुत ज़्यादा वर्ड सुना होगा कि क्रिटिकल तो वो कहते हैं कि नो इज कंट्री इकोनॉमिक कंडीशन आर अ वेरी क्रिटिकल और इन अ अशल कंडीशन तो आगे वर्ड है मिथ आपने बहुत ज़्यादा सुना होगा मिथ का मतलब होता है दास्तान तो फेबल का वर्ड इसके लिए यूज़ किया जाता है आगे है ग्रीव एन ग्रीवियंस एन्स, ग्रीवियंस असल में कहते हैं ग्रीव से निकला हुआ जिसका मतलब रंजश नाराजगी तो कंप्लेंट इसके लिए वर्ड यूज़ किया जाता है इम्पोज होता है लगाना नाफुज करना तो फोर्स टू बी एक्सेप्टेड आगे वर्ड है मोलेस्ट मुल, मोलेस्ट असल में कहते हैं छेड़छाड़ करना तंग करना तो हरासमेंट भी इसके लिए यूज किया जाता है आगे वर्ड वर्ड है जी परसिस्टेंट परसिस्टेंट असल में कहते हैं साबित कदमी को कायम मकाम मिजाज मुस्तकिल तो इंसिस्टेंट इसका सरनम आएगा तो अभी इनको एक दफा दोबारा रिकॉल कर लीजिएगा वीडियो को चाहे स्टॉप करके अपनी कॉपी में इनको सभी को कॉपी में लिख के इनके बनाएं बनाए ये वर्ड जो मोस्टली रिपीटेड हैं आपके लिए आसान भी हो जाएंगे और इनशाला पेपर में आपके लिए बहुत हेल्पफुल भी होंगे तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी प्लीज़ उसको लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को दोस्त दूसरे सोच शेयर करें इलम शेयर करने से बढ़ता है और इसमें बरकत आती है थैंक यू सो मच फमाना